देखिए ये बिल्ला एक बिल्ली को धमकी दे रहा है। ए पूछ हिला हिला के उसको बता रहा है मैं बहुत गुस्से में हूँ, तू क्यों इधर बैठी है। कानो बस देखिए उसकी पूंछ हिल रही है, पूंछ से वो बता रहा है कि मैं बहुत गुस्से में हूँ। कानो क्या कर रहे? मारने वाला, मार मार प्रीशु मार। पीशुआ कनो देखिए बेचारी लड़की बहुत डरी हुई है कि अभी मैं क्या करूं सोच रही है। हैं आ आ देखते हैं अभी किसकी जीत होती है।